अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा हम किसी भी पेपर से कैसे एरोप्लेन बना सकते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि एरोप्लेन हम किस तरह बनाते हैं। आप एक हम वो इसको इक्वल कर लेंगे, पहले चेक करते हैं और बाद में हम इसको इक्वल कर लेंगे तब कि हमारा मिड ऊपर वाली नोक सीधी बन जाए। इस वजह से हम इसको हल्का सा ऊपर से फोल्ड कर लेंगे, हल्का सा इस तरह। और यहाँ पे हमने वन साइड से इस तरह कर देना है और दूसरी साइड से भी इसको इस तरह ही फोल्ड कर देना है। ये देखना, ये दोनों इक्वल आ जाएंगी। ये इस तरह बिल्कुल ये दोनों इक्वल आ गई हैं। आप बहुत बड़ी गलती करते हैं एरोप्लेन बनाते वक्त, तो ये आप देख लें, आप इस तरह आप फोल्ड कर देते हैं। इस तरह फोल्ड नहीं करना, फोल्ड करके आप ऊपर से दूसरे फोल्ड करते हैं, इस तरह जहाज दूर तक नहीं जाता और घूम जाता है जिससे फेंकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा आप कैसे जहाज बनाएंगे जो सीधी से में जाएगा। ये देखो इसकी शेप बिल्कुल इस तरह बनी हुई है और हम इसको थोड़ा फोल्ड इस तरह वन साइड से करेंगे और दूसरी साइड से भी इस तरह ही कर देंगे। ये फोल्ड हमने किया और दोनों दूसरी तरफ से भी हम ये फोल्ड कर रहे हैं इस तरह। ये इस तरह ये देखें शेप से कुछ बन की है और हमने दोबारा इसको फोल्ड कर देना तब कि ये हमें सही सिंध में जाए। और इस तरह वन साइड से फोल्ड कर देते हैं और दूसरी साइड से भी फोल्ड कर देते हैं। और हमने एक ज़रूरी बात है कि इसकी नोक सही बनानी है, सीधी बने तब कि ये वहाँ में सीधी जाए। इस तरह इसको सीधा करेंगे और इसकी नोक को सीधा इस तरह करेंगे, ये इस तरह, तब कि ये वहाँ में सीधी जा सके। और ये सीधे जा रहा है जहाज और हम इसे हल्का सा साइड से शेप दे देंगे तब कि ये वहाँ पे उड़ सके। शेप वो इस तरह दे दी है कि ये देखिए आपको सामने मैं बता रहा हूँ। ये दूसरी साइड से भी देख लें, ये इस तरह फोल्ड कर लेना है क्योंकि हमने इसे शेप देनी है, इस वजह से ये वहाँ में उड़ेगा। ये इसकी शेप बन गई। अब हम नोक को आगे से सेट कर लेते हैं इस तरह और हम इसे चेक करते हैं कि उड़ता है कि भी नहीं। चले चलते हैं, चेक करते हैं दोस्तों। अब मैं आपको ये चेक कराने वाला हूँ कि ये कैसे सीधे सिंध में जाएगा। ये चेक करें और ये सीधा सिंध में गया, बिल्कुल सिंध में। अब मैं आपको दोबारा चेक कराता हूँ दूसरी साइड फेंक कर, ये आप देखें ये